अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट शेख शहबाज आपको बर्थ लेवल शेख शहबाज यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज और टिकटॉक अकाउंट से खुशामदीद कहते हैं। फ्रेंड्स, आज आपके साथ अपना एक टेडी पेयर उसका शौक शेयर करेंगे। ये मेरा छोटा भाई अली जट दीना से हाल मुकीम इस टाइम यूएई में काम के सिलसिले में गया हुआ है। ये उसको पिछले 13-14 दिन पहले इसके बच्चे भेजे थे मैंने इस पेड़ के उड़ाने के लिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह इन 13-14 दिनों में इस पेड़ के बच्चों की परफॉर्मेंस ये रही है कि 2 मरतबा रात रह के और 1 मरतबा 4:15 बजे के बाद बैठा। तो उम्मीद है आप सब जो दोस्तों को शौक पसंद आएगा। फ्रेंड्स, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। यह वीडियो आज मेरे छोटे भाई अली जट उसके नाम चलते हैं शौक की तरफ। उम्मीद है आप सब दोस्तों को शौक पसंद आएगा। ये टेडी मेल इस मेल का बच्चा, इस पेड़ का बच्चा अल्हम्दुलिल्लाह यह 13-14 दिनों में परफॉर्मेंस दे के 2 मरतबा रात रह के उसके पास बैठ चुका है दीना जेल में। और मेरा भाई अली जट इस टाइम यूएई में मुकीम है और वहाँ पे काम के सिलसिले में या उसकी फरमाइश पे इस पेड़ का शौक शेयर किया जा रहा है। उम्मीद है आप सब दोस्तों को शौक पसंद आएगा। ये मेल के पर हमने पर अंदर से काटे हुए हैं। ये इस मेल के पर हमने काटे हुए अंदर से, ये डिस्टर्ब करते हैं पकड़ते वक्त और अपना जो पर वगैरह ये तोड़ लेते हैं। ये अपने परों को खराब करते हैं, अपने आप को डिस्टर्ब करते हैं। और ये इस मेल का दूसरा पर, ये इस मेल की टेल माशाल्लाह, ये इस मेल का फुल व्यू। ये चौधरी सखी मोहम्मद भट्टी साहब के घर के कबूतर है, ओरिजिनल बड़े। ये उनके आगे से जो बच्चे मैंने दिए थे उड़ाने के लिए। अब इसके साथ जो 10 नंबर फीमेल अटैच की हुई है उसका शौक आपके साथ शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, अभी आपके साथ चौधरी सखी मोहम्मद भट्टी साहब के घर का टेडी में जो पेयर था उसमें से मेल, उसका शौक आपके साथ शेयर किया गया। अब ये 10 नंबर फीमेल, इसका शौक आपके साथ शेयर करते हैं। इस पेयर के बच्चे की परफॉर्मेंस अल्हम्दुलिल्लाह मैंने आपको बताई। मेरा छोटा भाई अली जट दीना से उसके पास इसका रिजल्ट अल्हम्दुलिल्लाह, ये 10 नंबर फीमेल माशाल्लाह बहुत ही रिजल्टेड पेयर। ये इस फीमेल का एक्सक्लूसिव, ये इस फीमेल का पर माशाल्लाह, ये इस फीमेल का दूसरा पर, और ये इस फीमेल की टेल। ये माशाल्लाह इस फीमेल का फुल व्यू। फ्रेंड्स, अब आपके साथ ये पेयर इकट्ठा छोड़ के इसका शौक शेयर करते हैं। फ्रेंड्स, ये 10 नंबर पेयर चौधरी सखी मोहम्मद भट्टी साहब के घर का माशाल्लाह, इस पेयर की परफॉर्मेंस बहुत ही आउट क्लास, बहुत ही आउटस्टैंडिंग। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और अपने यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कर दिया करें। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक अपने दोस्त, अपने होस्ट शेख शहबाज उसको इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।